एक गांव में दो बंदर रहते थे। दोनों हर दिन बच्चों के साथ खेलते, खेतों में कूदते और पूरे गांव को हंसी खुशी से भर देते थे। गांव वाले भी उन्हें अपना परिवार मानते थे। लेकिन अचानक एक बंदर बीमार पड़ गया। सबने मिलकर इलाज कराने की कोशिश की, पर हालत बिगड़ती चली गई। आखिरकार वह बंदर हमेशा के लिए सो गया। दूसरा बंदर घंटों पेड़ पर बैठा रोता और अपने दोस्त को पुकारता। उसकी आंखों में अकेलापन साफ झलकता था। उस दिन से गांव की खुशियां जैसे फीकी पड़